आज मैं अपने 25 पैरट्स के बच्चों को गिफ्ट करूंगा अपने फॉलोअर्स में। तो नंबर 1 पे आते हैं जमशेद भाई। इस भाई की लोकेशन हमारे मिनी ज़ू से सिर्फ 30 मिनट दूर है, इसलिए ये 3 पैरट इनके पास सेफली पहुंच जाएंगे। नंबर 2 पे आते हैं आसिफ अकमल भाई, जो कि मेरी वीडियोस को पिछले 1 साल से देख रहे हैं। आसिफ भाई से लोकेशन मांगने के बाद मैंने 3 पैरट्स इनको भी कार्गो करवा दिए। अब मेरे पास बच गए पूरे 19 पैरट्स, जो कि आप मुझसे ले सकते हो। सिर्फ आपने कमेंट्स में 3 रेड दिल सेंड करने हैं और हाँ, अकाउंट को फॉलो कर लेना है।